नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं चंगामंगा के ज़ू हाउस में। यहाँ पर परिंदों और जानवरों को महकमा वाइल्ड लाइफ ने महफूज किया हुआ है। यहाँ पर मेरी बैक में आप जो बाड़ लगी हुई है, आपको अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हरन काफ़ी तादाद में मौजूद हैं और उनको महफूज किया गया है और बेहतरीन उनको हिफाजत में रखा गया है ताकि इसकी जो अफज़ाइश नस्ल है उसको बेहतर किया जा सके। तो मज़ीद हमारे साथ रहिए, हम आपको बाकी के जो यहाँ पे जानवर मौजूद हैं उनको भी आपको दिखाते हैं। हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह।